आरपी भारत, केवल खबरें और कुछ नहीं। शुक्रवार रात से ही रुक रुक कर लगातार हो रही बारिश से एक जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। वहीं परेशानी का सबब बना बेमौसम बारिश ने किसानों की चिंता भी बढ़ा दी है। किसानों का कहना है कि मार्च के महीने में सावन जैसी बारिश से रबी फसलों को व्यापक नुकसान होगा। दलहन, आलू, प्याज की फसलों को इस बारिश से भारी नुकसान होगा। बारिश के कारण बाजार में रौनक भी नहीं है। बारिश ने किसानों के चेहरे की खुशियां छीन रहा है। किसान अपनी बर्बाद हो रही फसलों के लिए सरकार मुआवजे की मांग करते हैं। किसान अपनी बर्बाद हो रही फसलों के लिए सरकारी मुआवजे की मांग करते हैं। ग्लोबल वार्मिंग का असर है। वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड का मात्रा अधिक हो जाने से ऐसा होता है। असर ईटा भट्टा कर रहा है। कुछ नुकसान हुआ, रबी फसल बर्बाद हो गया। साहुल का खेती खराब हो रहा है। दलहन तेलहन पर इसका बहुत काफी प्रभाव है। गेहूं, ज्वार, बाजरा, ये सब जितना भी चीज है, सब जितना भी रबी है, सबको नुकसान है। रवि पांडे भी खराब ही है। इसका असर खाद्यान्न पर पड़ेगा। दलहन का, तेलहन का रेट बहुत महंगा हो जाएगा, महंगाई बढ़ेगा, अर्थव्यवस्था पर इसका बहुत बड़ा असर पड़ेगा।